डॉक्टर साहब। It's still morning. Come in, take a seat. जी बताइए क्या हुआ आपको? मुझे लगता है मेरी बीवी डेफ है। जब भी मैं उसको आवाज़ मारता हूँ सुनती नहीं, और मुझे कंफर्म नहीं हो रहा। आप घर जाइए, उन्हें आवाज़ दीजिए। अगर वो नहीं सुनती तो और आगे जाएं, फिर भी नहीं सुनती तो और आगे जाएं, फिर भी नहीं सुनती तो फिर और आगे जाएं, फिर भी नहीं सुनती तो आप उन्हें मेरे पास ले आएं, फिर मैं कुछ करूँ, ठीक है? थैंक यू डॉक्टर साहब। गुड इवनिंग डॉक्टर। It's still morning. अब चेक करते हैं। बेगम, आप खानू किया? और आगे जाता हूँ। बेगम, आज खानू किया? और आगे जाना। बेगम, आज खानू किया? बेगम, घंटे से कह रही हूँ आज खानू किया बोलती ही नहीं। चौथी दफा भूखने लगी हैं। करेले बने हैं, करेले खाने हैं या नहीं? अपने कानों का टेस्ट कराएं। सुनाई नहीं देता, कान उड़े हुए हैं।